फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच क्लिकिंग दिस वीडियो। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेक श्योर कि एक लाइक ज़रूर करके जाना, और वो भी वीडियो के लास्ट में। देन अगर आपको जीके से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेशन वीडियोस चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं डेली की 2 वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। देन उसके बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि नोटिफिकेशन बेल आइकन से ही आती है आप तक। सो चलिए शुरू करते हैं आपका बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर आता है, तेहरताली नृत्य किस प्रदेश का नृत्य है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए राजस्थान। सो फ्रेंड्स, अगर आपको इन क्वेश्चंस में से किसी का आंसर पता है तो आप हमें लास्ट में आपका स्कोर कमेंट कर सकते हैं। तो तेहरताली राजस्थान का नृत्य है। इसमें महिलाएं नृत्य के समय 13 जगह पर मंजीरें बांध लेती है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन ए राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाटसन के होटल का एम्प्लॉयनेड हवेली जो भारत की सबसे पुरानी जीवित कास्ट आयरन बिल्डिंग है, निम्नलिखित किस शहर में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए मुंबई। ये जो हवेली है वो मुंबई में स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ? ऑप्शन ए मुंबई। नेक्स्ट, दोनी पोलो किस प्रदेश की जनजातियों का धर्म है या रीति है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश। दोनों पोलो अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है। इसका अर्थ है सूर्य और चंद्र। किसका? दोनी पोलो का अर्थ होता है सूर्य और चंद्र। तो ये जनजाति अरुणाचल प्रदेश की है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी गुफाएं महाराष्ट्र में नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी बाघ की गुफाएं। भज की गुफाएं भी महाराष्ट्र में है। एलोरा की और बेड़सा की भी गुफाएं महाराष्ट्र में है। सिर्फ बाघ की गुफाएं ये महाराष्ट्र में नहीं है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी बाघ की गुफाएं। नेक्स्ट, दलाई लामा को किसका पुनर्जन्म माना जाता है? तो दलाई लामा को अवलोकितेश्वर का पुनर्जन्म माना जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अवलोकितेश्वर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में क्या नागर, द्रविड़ और वेसर की सही व्याख्या है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मंदिर निर्माण की 3 भारतीय शैलियाँ। किसका? नागर, द्रविड़ और वेसर की अर्थ होता है या व्याख्या होता है मंदिर निर्माण की 3 भारतीय शैलियाँ। नेक्स्ट, ब्लैक पैगोडा किस प्रदेश में है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए उड़ीसा। कोणार्क के सूर्य मंदिर को ब्लैक पैगोडा कहा जाता है। किसके? कोणार्क के सूर्य मंदिर को ब्लैक पैगोडा कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन ए उड़ीसा। नेक्स्ट, राजेश्वरम मंदिर जो चोल वंश के सर्वश्रेष्ठ राजा राजाराम चोल प्रथम 1010 में बनाया था, किस देवता को समर्पित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए शिव देवता को समर्पित है। राजेश्वरम मंदिर केरल के कुन्नूर जिले में है। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि राजेश्वरम मंदिर जो है वो कहाँ पर है? तो इसका आंसर होगा राजेश्वरम मंदिर जो है वो केरल के कुन्नूर जिले में आता है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन सी शिव मंदिर। नेक्स्ट, केंद्रीय बौद्ध अध्ययन संस्था कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर। केंद्रीय बौद्ध अध्ययन संस्थान जम्मू कश्मीर में लेह में स्थित है। जम्मू कश्मीर के लेह में स्थित है। क्या? केंद्रीय बौद्ध अध्ययन संस्थान कहाँ स्थित है? तो वो जम्मू कश्मीर के लेह जिले में है। नेक्स्ट, चिन्नाय, पोन्नाय, शिवानंदम और वादीवल्लू भारत में निम्नलिखित में से किस नृत्य से संबंधित शिक्षक और संगीतकार थे? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी भटनाट्यम। ओके, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हुआ भटनाट्यम। नेक्स्ट, संत कबीर सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? सम्मान मतलब पुरस्कार है ये संत कबीर के नाम से। तो इसका सही आंसर होगा बुनाई। संत कबीर सम्मान बुनकारों को दिया जाता है। किसको दिया जाता है? बुनकारों को, यानी कि बुनाई के काम जो करते हैं उनके लिए ये संत तुकाराम सम्मान या पुरस्कार दिया जाता है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन ए बुनाई। नेक्स्ट, दरभंगा महल किस प्रदेश में है? तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश में है।
दरभंगा महल उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में है। कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में है दरभंगा महल। ओके, तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट, लेह संगे खबाबस त्योहार का पुराना नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा सिंधु दर्शन। लेह संगे खबाबस, इस त्योहार का पुराना नाम सिंधु दर्शन है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन सी, सिंधु दर्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2009 के उत्तरार्ध में केंद्र सरकार द्वारा GAI मतलब भौगोलिक संकेत मान्यता प्राप्त एक अद्वितीय बुनाई शैली तागलियाशाला को मान्यता दी गई। यह किस प्रदेश से संबंधित है? तो ये जो है वो गुजरात, यानी ऑप्शन सी, गुजरात प्रदेश से संबंधित है। कौन सी? GAI, ये शाला है जो कि बुनाई का काम वहाँ पर पढ़ाती है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन सी, गुजरात। नेक्स्ट, मैत्री मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2019 में 3 बार रिपीट हुआ है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, पांडुचेरी। मैत्री मंदिर पांडुचेरी में स्थित है। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन बी, पांडुचेरी। नेक्स्ट, इस्कॉन की स्थापना कब हुई थी? तो इस्कॉन की जो स्थापना है वो 1966 को हुई थी। ऑप्शन बी। इस्कॉन अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामूर्त संघ की स्थापना 1966 में न्यूयॉर्क में हुई थी, यानी कि 1966 को न्यूयॉर्क में हुई थी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, 1966। नेक्स्ट, जोधपुर के निकट ओसियाका मंदिरों का शहर किन राजाओं ने बनाया है? तो इसका सही आंसर होगा प्रतिहार राजाओं ने बनाया है, यानी कि ऑप्शन बी। ओसिया का शहर प्रतिहार राजपूत राजाओं ने विकसित किया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, प्रतिहार। नेक्स्ट, एमराल्ड बुद्ध का मंदिर कहाँ है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, थाईलैंड में। एमराल्ड बुद्ध का मंदिर थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में है। कभी कभी ऐसा भी पूछा जाता है कि ये मंदिर कौन सी राजधानी में है? तो बैंकॉक ये थाईलैंड की राजधानी है और वहाँ पर ये मंदिर है एमराल्ड बुद्ध का। नेक्स्ट क्वेश्चन, कल्लोल निम्नलिखित प्रभाव में से सबसे प्रभावशाली आंदोलनों में से एक का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर होगा बालगा, इस आंदोलन का नाम था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बालगा। नेक्स्ट, प्रिंस ऑफ भांगड़ा किस गायक को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा सुखबीर को कहा जाता है प्रिंस ऑफ भांगड़ा। सुखबीर पंजाबी गायक को प्रिंस ऑफ भांगड़ा के नाम से भी पहचाना जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, सुखबीर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा त्योहार यंत्र पूजा के रूप में मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा विश्वकर्मा जयंती, ऑप्शन बी। देखिए, विश्वकर्मा जयंती यंत्र पूजा के रूप में मनाई जाती है। तो इसका सही आंसर क्या हुआ? ऑप्शन बी, विश्वकर्मा जयंती। नेक्स्ट, निम्नलिखित में क्या कबीर की रचना है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बीजक। कबीर की रचना बीजक है, जिसके 3 भाग है, साखी, सबद और रेमिनी। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन बी, बीजक। नेक्स्ट, भारतीय कथाओं के अनुसार निम्नलिखित में किसने शिव तांडव स्तोत्र गाया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, रावण ने। देखिए, शिव तांडव का तो बहुत बड़ा यहाँ पर श्लोक है, वो मैं आपको बता नहीं सकता, लेकिन मैं आपको इसका पूरा श्लोक का डिस्क्रिप्शन में मैटर दे देता हूँ। अगर आपको संस्कृत पढ़ना आती है तो, मुझे तो नहीं आती, लेकिन आप फिर भी ट्राई कर लीजिए। देखिए, शिव तांडव स्तोत्र की रचना रावण ने की थी। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन ए, रावण। नेक्स्ट, निम्नलिखित में किस नृत्य को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गरीबों की कथकली कहा था? तो इसका सही आंसर होगा एटो मथुलाल। इस नृत्य को गरीबों की कथकली कहा था। तो एटो मथुलाल केरल का नृत्य है। इसे 18वीं सदी में कुंचन नाम्बियार ने स्थापित किया गया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, एटो मथुलाल। नेक्स्ट, राष्ट्रीय कबीर सम्मान किस प्रदेश की सरकार द्वारा दिया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश की सरकार द्वारा दिया जाता है, और वो भी साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, संत कबीर राष्ट्रीय पुरस्कार। तो इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट, हरिश्चंद्र
1944 यानी 1944 को प्रोड्यूस किसने किया था? वो एक मूवी थी हरिश्चंद्र नाम की। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए वी मेयिप्पन ने की थी हरिश्चंद्र 1944 को ये फिल्म प्रोड्यूस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए वी मेयिप्पन। नेक्स्ट, भारत का सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा मंदिर रंगनाथ स्वामी मंदिर है। इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन ए रंगनाथ स्वामी। दुनिया का सबसे बड़ा, ये भारत का था, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर है, जबकि भारत का सबसे बड़ा मंदिर रंगनाथ स्वामी मंदिर है। ये दो डिफरेंस आपको पता होने चाहिए। ये वीडियो यहाँ पर ही ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेक श्योर कि एक लाइक ज़रूर करके जाना। देखिए, बार बार मैं आपको याद दिलाने की कोशिश कर रहा हूँ। देन अगर आपको ऐसे ही वीडियो फ्यूचर में चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और देन बाजू वाले बेल आइकन को दबाएं, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक समय के पहले ही पहुंच जाए। सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय एंड टेक केयर।